फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो बकरीद मुबारक आप सभी को। हम बनाने जा रहे हैं मटन वॉश कर लिया है, तेल गर्म हो चुका है, तेज़पत्ता गरम मसाला डाल दिया, प्याज डाल दिया, थोड़ा सॉटे करेंगे ब्राउन होने तक। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, फिर चलाएंगे, जो मटन है उसे डाल देंगे और थोड़ी देर प्याज में तेल में उसे चलाएंगे। फिर मसाला डालेंगे, हल्दी, मिर्चा, धनिया, गोल मिर्च, ज़ीरा पाउडर, गरम मसाला, नमक डाल के थोड़ी धीमी आंच पे करके छोड़ देंगे। फिर ये अच्छे क्वांटिटी में बन रहा है, इस वजह से इसे तेज़ आंच पे थोड़ा देर और पकने देंगे ताकि प्याज गल जाए, टूट जाए और उसी से हमारा ग्रेवी बन जाएगा। फिर थोड़ी देर भूनेंगे, उससे गोश्त अच्छी तरीके से गल चुका है, पानी लगा देंगे और ये हमारा मटन रेडी। सो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।